ये एक इन्वर्टर है जिसके अंदर फॉल्ट था टेपिंग इशू का, जो कि अभी डायग्नोस करके रिपेयर किया है। और ये इसके मॉसफेट हैं IRF, ये इसके मॉसफेट हैं IRF 740 जो कि ख़राब निकले। इसमें एक फॉल्ट 3 आता है और एक टेपिंग इशू आता है, जिसके अंदर 740 ख़राब हो सकते हैं और ये हमारे 3205 ख़राब हो सकते हैं।